अनाज दुआ हो रही है माशाल्लाह। माशाल्लाह दुआ हुई थी इस टाइम। चरमैर साहब मुबारक है। शुक्रिया। सबसे ज़्यादा मेहनत जनाब तो करती है हमारी नजर। माशाल्लाह अभी तक सकने कौंसल साहब जो इकट्ठे करते हैं पिछली प्रवास साहब ज़्यादा जान जलवा नाज़रीन महकमा बरक़यात ने जिन्हें मुलाज़िम इस टाइम माशाल्लाह ड्यूटी दी रहे हैं जनाब सरदार अंसर साहब माशाल्लाह तक सक रहे हो। अस्सलाम वालेकुम जनाब, क्या हाल है? ठीक हो जनाब? माशाल्लाह बड़े खुश रहने जनाब। नाज़रीन ऐसे तक सकने इस टाइम मशीन है जी वो इस लुके पर चढ़ सी इंशाल्लाह इसकी बराबर कर सी बहुत अच्छा कम वीडियो तक सकना नाज़रीन माशाल्लाह। नाज़रीन तक सकने बर्फ पाने जो पहले बर्फ देने होने ये आपको खुद पानी दे रहे इन्होंने शुक्र अदा करने और पूरी इंतजामिया शुक्र अदा करने थाना चकसवाड़ी ने मुलाजमाना भी महकमा बरक़यात ने मुलाजमाना पूरी इंतजामिया जिन्होंने नाम है ना किन सके उन्हें शुक्र अदा करना बेखसूस ठेकेदार साहब ने शुक्र अदा करना बहुत अच्छा कम हो गया लुकवा लगे थे मशीनें। नंबर खुली रहता है इंशाल्लाह। पहले टप्पा काम इंशाल्लाह जारी है नाज़रीन तकरीबन नाज़रीन 1200 1300 1400 फुट आज इस दो टप्पा का मौसम इंशाल्लाह उम्मीद है। नाज़रीन थाना चकसवाड़ी की पुलिस की खड़ी होगी इस टाइम अब ड्यूटी दी रही है। मैं इन्होंने शुक्र अदा करना बिलखसूस SHO महरिशी साहब ने शुक्र अदा करना जिन्होंने काफ़ी माशाल्लाह चकसवाड़ी बहुत बेहतरी हुई है। नाज़रीन चकसवाड़ी बाजार डिस्ट्रिक्ट कमेटी चकसवाड़ी है रोड जानी नाज़रीन ये रोड बनती इंशाल्लाह। नाज़रीन आप तक सकने हो इस टाइम थाना चकसवाड़ी ने मुलाजम साढ़े गया अलहमदुलिल्लाह। नाज़रीन बराबर कर इंशाल्लाह सकने इंशाल्लाह बहुत जैसी मौसम नाज़रीन माशाल्लाह बहुत ज़्यादा ठंडा है वजह नाज़रीन ये बारिश होती हुई है नाज़रीन माशाल्लाह का बहुत है नाज़रीन देख सकते हो मैं भी मशीन पर चढ़ी है आवाज़ आई है तब नाज़रीन सर की बहुत ज़्यादा कम बनी है। नाज़रीन ये मशीन से अंदर पंप लगा होना है ज़मीन ही थले जो लेके पंप करनी है फिर नाज़रीन जो पड़ी है सही मिलती है माशाल्लाह। नाज़रीन
मैं और वीडियो बंद कर लगा। मैं इंशाल्लाह जिस टाइम नाज़रीन सारा कंप्लीट होगी उस टाइम दसा इंशाल्लाह। तो बाकी इंशाल्लाह दुआ करने कि म्यूनसिपल कमेटी चकसवारी मैं चौधरी अफसर ख्याल मज़ीद अच्छे कम करा। और MLA हल्का नंबर 2 चौधरी कासम जी साहब उन्होंने शुक्र अदा करना और उम्मीद करना वो भी अच्छे कम करा। जज़ाकल्लाह, थैंक यू। अगर नाज़रीन हमारे को कोई वीडियो दसने में गलती हुई गई है मैं माज़र करना, जिस बंदे नाम में ना कि नहीं सकिया मैं वही माज़र करना। तो बाकी अल्लाह ताला हर इंसान को खुशूसी कर मैं आमीन आमीन। जज़ाकल्लाह, अल्लाह हाफिज़। जिस टाइम डब्बर चढ़ गया तो तक तकने और तारा क्लोज होनी जड़ियाँ। जिस टाइम नाज़रीन पूरा डब्बर चढ़ होती उस टाइम नाज़रीन तारा खोल आज सी डब्बर जिन्हें कुछ बंदे पोस्टर लिखने हैं कि बिजली की बंद करता। मैं उन्हें गुजारिश करना कि सोची समझी के पोस्ट लिखा करो जनाब। शुक्रिया, जज़ाकल्लाह। लुक तैयार हो गई है। साहब तारा जूनियर जड़ी तक बोला माशाल्लाह कम बढ़िया, बहुत अच्छा कम बढ़िया। हमारी तरफ को नाज़रीन पूरी चकसवारी वामी मुबारकबाद पेश करना में और कमेटी चकसवारी मैं चौधरी अफसर ख्याल MLA हल्का नंबर 2 चौधरी कासम जी साहब को अदा करना माशाल्लाह बहुत अच्छा बड़े नाज़रीन। मिशनरी तैयार है इंशाल्लाह, सिर्फ फिट थी इंशाल्लाह, बाकी सही जैसी इंशाल्लाह। हीटिंग है बहुत गर्म है नाज़रीन माशाल्लाह। तक में नाज़रीन जो निशान लगा दिन तक तकने हो इससे दिन कम हो गया माशाल्लाह, बहुत अच्छा कम हो गया। मैं दोबारा अवाम इलाका चकसवारी ने शुक्र अदा करना जिन्हें तामन किया और मुबारकबाद पेश करना माशाल्लाह, बहुत अच्छा कम हो गया। लोग नाज़री बहुत गर्म है तक सकने से हाथ नहीं लगना सही, बहुत अच्छा मिट्टी है नाज़री माशाल्लाह। यस गर्म है नाज़रीन माशाल्लाह। इस साढ़े कड़ी रहे हैं बहुत अच्छा कम हो गया। ये तकरीबन नाज़रीन 1200-1300 1400 तक तकरीबन 1 फुट आज कम निकल सी 2 डब्बड़ है नाज़रीन रुके ने हैवी में नड़ी सामने ही और हमीदाबाद चौक माशाल्लाह। नाज़रीन लोग बड़ी गर्म सी हाथ लाया इस वजह तो ठंडी ना हुआ है क्योंकि बारिश हुई किसी इसी वजह तो नाज़रीन ज़्यादा पकड़ नहीं करनी, लेकिन लुक बहुत ज़्यादा गर्म सी माशाल्लाह। पूरी इंतजामिया ना ठेकेदार साहब ने शुक्र अदा करना बहुत अच्छा मटीरियल सी।